हेलो एंड गुड मॉर्निंग गाइस, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल एमईपी अड्डा। आज के इस वीडियो में हम लोग देखेंगे गाइस कि किस तरीके से हम लोग एलआरए से फाइंड आउट करते हैं टनेज को। कोई भी कंप्रेसर होता है उसके स्पेसिफिकेशन पे जब आप देखेंगे तो वहाँ पे एलआरए दिया हुआ होता है, चाहे वो सिंगल फेस का कंप्रेसर हो या 3 फेस का कंप्रेसर हो। जितने भी कंप्रेसर आते हैं चाहे वो किसी भी टाइप के हों, रोटरी कंप्रेसर हो, स्क्रॉल कंप्रेसर हो, रेसिप्रोकेटिंग कंप्रेसर हो, ठीक है, व्हाटएवर, उस पर एलआरए दिया हुआ होता है और आप हाउ टू फाइंड टनेज विद द हेल्प ऑफ एलआरए, ठीक है, ये जानना बहुत ही ज़रूरी होता है। चाहे आप एचवैक फील्ड में किसी भी पोस्ट पे काम कर रहे हो, ये चीज़ बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है। और अगर आप इंटरव्यू देने के चक्कर में हो या आप कहीं पर भी जॉब के लिए इंटरव्यू देने वाले हो, तो ये क्वेश्चन जो है बहुत ही इंपॉर्टेंट है कि आप एलआरए की मदद से आप कैसे फाइंड आउट करोगे टनेज को, है ना। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है। अगर गाइस आपको मालूम है तो आप इसे अपने फ्रेशर के साथ शेयर करें, और अगर नहीं मालूम है तो इस वीडियो को पूरा आखिर तक देखें। लेकिन इससे पहले गाइस आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बिल्कुल फ्री है, और नीचे दी गई बेल की घंटी को भी दबा दीजिए ताकि जब भी मैं नेक्स्ट टाइम वीडियो अपलोड करूं उसका नोटिफिकेशन सीधा आपको सबसे पहले मिल सके। तो चलते हैं गाइस, देर ना करते हुए अपने टॉपिक की तरफ बढ़ते हैं कि किस तरीके से हम जो है एलआरए की मदद से टनेज फाइंड आउट कर सकते हैं कि कौन सा कंप्रेसर कितने टन का है। ठीक है, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है क्योंकि कंप्रेसर पे आपको कभी भी टनेज लिखा हुआ नहीं आता है कि कौन सा कंप्रेसर कितने टन का है, ये कंप्रेसर पे लिखा नहीं रहेगा। कंप्रेसर पे जो स्पेसिफिकेशन लिखा होता है उसमें आपको एलआरए दिया हुआ रहता है, बीटीयू पर आवर दिया हुआ रहता है। बीटीयू की मदद से भी आप जो है फाइंड आउट कर सकते हो टनेज को, लेकिन बीटीयू की मदद से कैसे फाइंड आउट करते हैं इस पर भी मैं एक वीडियो जल्द बनाऊंगा, और अगर आप इस पर डिटेल में वीडियो चाहते हैं तो आप कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। तो अभी जो है हम लोग एलआरए की मदद से टनेज को फाइंड आउट करेंगे। ठीक है, देखिए इस साइड जो है ये सिंगल फेस कंप्रेसर है और इस साइड जो है ये 3 फेस कंप्रेसर है। तो सिंगल फेस कंप्रेसर का जो टनेज हम लोग फाइंड आउट करते हैं एलआरए की मदद से, वो उसका फॉर्मूला थोड़ा दूसरा होता है, और 3 फेस कंप्रेसर का जो है फॉर्मूला दूसरा होता है। तो सबसे पहले हम लोग देखेंगे सिंगल फेस कंप्रेसर का कैसे हम लोग टनेज फाइंड आउट करते हैं विद द हेल्प ऑफ एलआरए। एलआरए की मदद से हम लोग कैसे सिंगल फेस कंप्रेसर का जो है टनेज फाइंड आउट करते हैं। तो सबसे पहले सिंगल फेस कंप्रेसर का जो अगर एलआरए आपका दिया हुआ है, फॉर एग्जांपल आपका सिंगल फेस कंप्रेसर और उसका एलआरए आपको दिया हुआ 141 एलआरए, ठीक है, तो इसको आपको 36 से डिवाइड करना है। कितने से? 36। आप चाहें तो इसे नोट कर सकते हैं, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। नोट करने से क्या होता है कि आप बाद में भी इसको आप समराइज कर सकते हैं, बाद में भी आप इसको रिमाइंड कर सकते हैं, आपके लिए फायदेमंद होता है। तो आपको सिंगल फेस कंप्रेसर का टनेज निकालने के लिए एलआरए को 36 से डिवाइड करना पड़ेगा। जी हाँ, एलआरए को मान लें फॉर एग्जांपल 141 एलआरए आपका दिया हुआ है, 141 को आप 36 से डिवाइड करें तो आपका 3.92 समथिंग आता है, यानी कि वो 4 टन का कंप्रेसर है। अब हम बात करेंगे 3 फेस कंप्रेसर की। 3 फेस कंप्रेसर में जो आपका एलआरए दिया हुआ है उसको आपको 12 से डिवाइड करना होगा, 12 से तकसीम करना होगा, 12 से भाग करना होगा, है ना। मैं हिंदी उर्दू इंग्लिश सारा बता रहा हूँ ताकि जो भी हमारे जिस लैंग्वेज में भी आप समझ सकते हो, आपको यार समझ में आना चाहिए। ठीक है, मेन टॉपिक है कि आपको वो चीज़ समझ में आ जाए। ठीक है, और फ्रेशर जो हमारे गाइज होते हैं उनको बहुत परेशानी होती है शुरू में, तो आपके लिए एक एक चीज़ बहुत ही कॉन्सेंट्रेट होकर के समझने की ज़रूरत है गाइज। तो आपको जब 3 फेस कंप्रेसर है और एलआरए दिया हुआ है और उस एलआरए की मदद से आप टनेज फाइंड आउट करना चाहते हैं, तो जितना एलआरए दिया हुआ है उसको 12 से डिवाइड करें, और डिवाइड करने के बाद जो आंसर आएगा उसमें 1 माइनस करना है। ठीक है, अब फॉर एग्जांपल आपका एलआरए दिया हुआ है 60, 3 फेस कंप्रेसर की बात कर रहा हूँ, आपका एलआरए दिया हुआ है 60, उसको डिवाइड करेंगे आप 12 से, आपका आंसर आएगा 5। अब 5 में 1 माइनस करना है, यानी कि 4 आ गया, यानी कि वो कंप्रेसर जो है आपका 4 टन का है। कितने टन का है? 4 टन का। सिंगल फेस के बारे में मैंने आपको बताया, 3 फेस कंप्रेसर का भी टनेज फाइंड आउट करने के लिए मैंने बताया। फिर से मैं आपको समराइज कर दे रहा हूँ कि सिंगल फेस कंप्रेसर का अगर आपका एलआरए अगर दिया हुआ है जितना भी, ठीक है, उसको आपको 36 से डिवाइड करना है, जितना आंसर आएगा समझिए कि वो कंप्रेसर उतने टनेज का है। ठीक है, 3 फेस कंप्रेसर में अगर आपको एलआरए जितना दिया हुआ है उसको 12 से डिवाइड करना है, 12 से, और डिवाइड करने के बाद जो आंसर आएगा उसमें से 1 माइनस करना है, दैट इज कॉल्ड योर टनेज। ओके, और एग्जांपल भी मैंने आपको बता दिया। फिर से एग्जांपल को भी मैं समराइज करता हूँ गाइस कि अगर आपका कंप्रेसर है सिंगल फेस का और उसका एलआरए दिया हुआ है फॉर एग्जांपल 141 एलआरए दिया हुआ है, ठीक है, तो उसमें आप 36 से डिवाइड करेंगे 141 को, तो अप्रॉक्स जो है देख सकते हैं आप 3.92 ये आ रहा है। ठीक है, तो आपका वो मान के चलिए कि 4 टन का कंप्रेसर है आपका। अब 3 फेस की बात करें तो 3 फेस में जो है जितना भी एलआरए आपका दिया हुआ है, फॉर एग्जांपल 60 एलआरए दिया हुआ है, उसको आप 12 से डिवाइड करना है। जितना भी एलआरए दिया हुआ रहेगा उसको 12 से डिवाइड करेंगे, और आंसर आने के बाद जो भी डिवाइड करने के बाद जो आंसर आएगा उसमें से 1 माइनस करना है, दैट इज कॉल्ड योर टनेज। ओके, तो गाइस मेरे इस वीडियो को पूरा देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद, और इसी तरह के एमईपी और एचवीएससी से रिलेटेड और भी वीडियोस देखने के लिए आइए ना हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बिल्कुल फ्री है, और नीचे दी गई बेल की घंटी को भी दबा दीजिए ताकि जब भी मैं नेक्स्ट टाइम वीडियो अपलोड करूं उसका नोटिफिकेशन सीधा आपको सबसे पहले मिल सके। तो थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग माय दिस वीडियो। नेक्स्ट वीडियो में फिर मिलेंगे, तब तक के लिए धन्यवाद।